इस क्राफ्ट को बनाने के लिए सबसे पहले हम ये बर्ड का टेम्पलेट कट कर लेंगे, जैसे कि बर्ड का बॉडी, विंग, टेल सबको हम कट कर लेंगे। देन उसे एक्रिलिक कलर से पेंट कर देंगे। मैंने डिफरेंट बर्ड को डिफरेंट एक्रिलिक कलर से पेंट किया है। आप अपने चॉइस के अकॉर्डिंग कोई भी कलर कॉम्बिनेशन में आप इसे पेंट कर सकते हैं। ये पेंट होने के बाद बहुत ही क्यूट दिखता है। ये देखिए इस तरह से। देन मैं हॉट ग्लू की मदद से इसके सारे बर्ड के सारे पार्ट्स को स्टिक करूँगी, जैसे कि टेल और फिर विंग सबको लगाकर ये बर्ड को कंप्लीट करूँगी। ये देखिए इस तरह। देन इसी तरह मैं बाकी सारे बर्ड्स को भी पेंट कर लिया और रेडी कर लिया। इसके बाद मैं ग्रीन चार्ट पेपर लूँगी और मुझे कुछ लीव्स बनाने हैं। उसके लिए मैं छोटे छोटे रेक्टेंगुलर ग्रीन चार्ट पेपर के पीसेस को लूँगी और उसको इस तरह से फोल्ड करके लीफ शेप में कट कर लूँगी। देन मैं इस तरह फोल्ड करके उसमें वेन्स बना रही हूँ, तो इसी तरह मेरे लीव्स बन जाते हैं। ये देखिए इस तरह। इसी तरह मुझे जितने लीव्स चाहिए वो मैं बना ली। अब मैं नेक्स्ट फ्लावर बनाऊंगी। फ्लावर बनाने के लिए भी मैंने कलरफुल चार्ट पेपर का यूज़ किया और उसे फ्लावर शेप में कट कर दिया। ये देखिए इस तरह से मेरे फ्लावर्स भी बन गए। देन मैं एक ड्राई ब्रांच लूँगी। आपको जिस साइज़ का अपना वॉल हैंगिंग चाहिए आप उस साइज़ का एक ब्रांच लीजिए। देन उस ब्रांच पर मैंने जो लीव्स और फ्लावर्स बनाए हैं उन्हें मैं स्टिक करूँगी। ये स्टिक आप अपने चॉइस के अकॉर्डिंग जहाँ आपको लगे आप वहाँ लीव्स और फ्लावर्स को स्टिक कर दीजिए, जैसे कि मैं लगा रही हूँ। और फिर मैंने इस तरह अपने ड्राई ब्रांच को डेकोरेट कर लिया। अब मैं थोड़ा सा अपने स्टेप में मैं थोड़ा सा थिक जो थ्रेड आता है वो वाइट कलर का मैं थ्रेड लूँगी और उसे इस ब्रांच के साथ टाई अप कर दूँगी। फिर आपको जिस लेंथ में अपने बर्ड को हैंग करना है उस लेंथ में आप इस थ्रेड को कट कर। ये देखिए इस तरह से मैंने अपने थ्रेड को कट कर लिया। अब इस थ्रेड के साथ मैं अपने बर्ड को स्टिक करूँगी हॉट ग्लू की मदद से। ये जो थ्रेड है इससे मेरे बर्ड हैंग होंगे, तो मैं क्या करूँगी ना, कुछ बर्ड को नीचे तो कुछ को ऊपर, इस तरह से मैं छोटे बड़े लेंथ में अपने बर्ड को स्टिक करूँगी ताकि वो देखने में अच्छा दिखेगा। ये देखिए इस तरह। सभी बर्ड्स को लगाने के बाद मेरा ब्रांच इस तरह का दिखेगा, एक बर्ड नीचे एक थोड़ा ऊपर ऐसे। और इस तरह से हमारा क्यूट सा सुंदर सा ब्यूटीफुल सा वॉल हैंगिंग रेडी है। इसी तरह के अगर आप और भी सुंदर सुंदर अच्छे वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और साथ ही नोटिफिकेशन बटन को ज़रूर प्रेस करें।